अनबॉक्स करते हैं Reno 11 Pro को, जिसके बॉक्स में हमें एडाप्टर केस केबल देखने को मिल रही है। बात करें डिवाइस की मेन स्पेसिफिकेशंस की, तो डिवाइस में स्नैपड्रैगन के 8 Gen 1 प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, जो कि काफी पावरफुल प्रोसेसर है, और डिस्प्ले भी OLED है 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की सपोर्ट के साथ। बाकी कैमरास के रिजल्ट्स भी नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेंगे, क्योंकि कैमरास OIS और EIS की स्टेबलाइजेशन के साथ देखने को मिलेंगी, और डिवाइस में 4700 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी 80 वॉट फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट के साथ।